अगर आपका सीलिंग फैन इस तरह की आवाज़ें करने लग जाए तो आप खुद ही उसे रिपेयर कर सकते हैं घर बैठे केवल 2 मिनट में, कोई बगैर कोई पार्ट्स बदले हुए, बगैर कोई मैकेनिक द्वारा। तो सबसे पहले आपको सीलिंग फैन के ऊपर आ जाना है। उसके बाद इसकी जो कैप है इसको स्क्रू ढीला करके ऊपर उठा लेना है। और सबसे पहला जो काम होता है, तो यहाँ पर देख सकते हैं हर सीलिंग फैन में एक नट और बोल्ट लगा हुआ रहता है। और ये जो भी फ़ैन हमारा घूमता है तो वाइब्रेशन होता है, उसके होने की वजह से यहाँ पर देख सकते हैं फ़ैन हिल रहा है, ये नट ढीला हो जाता है, यानी ये ढीला होने की वजह से ये फ़ैन हिलता है। तो हिलने की वजह से यहाँ पर बहुत सारे वाइब्रेशन और साउंड का प्रॉब्लम आता है। तो सबसे पहले इस नट को आपको देख सकते हैं किस तरह से ये हिल रहा है। तो सबसे पहले इस नट को आपको इस तरह से 10 नंबर के पाने की मदद से इसको पूरा टाइट कर लेना है। जितना टाइट हो सके आपको इतना टाइट इसको कर लेना है, जब तक आपका फ़ैन ना हिला ना ही बंद हो जाए तब तक आपको इसको टाइट करना है। 10 नंबर पाने से, याद रखना 10 नंबर पाने से यह की टाइट होगा। तो यहाँ पर हमारा फ़ैन अभी बिल्कुल टाइट हो चुका है, देख सकते हैं। और उसके बाद जो काम होता है इसकी पंखे की, तो यहाँ पर दोनों साइड से आपको इस तरह से पना लगाकर टाइट करना है। और उसके बाद उसके आता है पंखे की। अगर ये पंखा आपका तीनों पंखा एक ही लेवल में नहीं रहता है, यानी सीधा नहीं रहता है, तब भी ये फ़ैन वाइब्रेशन करता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैं इसको घुमाऊंगा। आप किसी भी एक एंगल में लगा कर एक आँख बंद करके इसको धीरे धीरे करके घुमाएंगे तो आपको नज़र में आ जाएगा कौन सा टेढ़ा है और कौन सा सीधा है। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैं घुमाऊंगा। आप ध्यान रखिए कि ये ऊपर गया है, ये सीधा है, ये भी सीधा है, लेकिन ये देखिए कितना ऊपर है, लगभग 1.5 इंच इन दोनों से ये पंखा जो है इसका ऊपर है। तो देख सकते हैं ये ऊपर है। तो इस ऊपर वाले को हम नीचे की तरफ लाएंगे। तो इस तरह से आपको ध्यान रख के धीरे धीरे घुमा घुमा कर देखना है। जो ऊपर की तरफ है उसे नीचे करना है और जो नीचे की तरफ है उसे ऊपर करना है। उसके बाद जो है फ़ैन का पंखे का एक ताव रहता है, इस तरह से थोड़ा तीसरा टाइप रहता है। तो देख सकते हैं ये थोड़ा तीसरा कम है, तो इसको बराबर करना है, यानी तीनों का जो लेवल है इनको बराबर रखना है, ऊपर नीचे भी बराबर रखना है। और इसका जो ताव रहता है इस तरह से बैंड किया रहता है 45 एंगल में, इसको भी आपको तीनों का साइज़ बराबर करना है। तब जाके आपका जो फ़ैन है वो सीधा डायरेक्शन में घूमेगा, उसका वाइब्रेशन साउंड बंद हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं बंद हो चुका है साउंड। तो देख सकते हैं साउंड बिल्कुल बंद हो चुका है, ठीक हो चुका है।